अच्छा, कुछ दिनों से ना मेरा कढ़ी पकोड़ा खाने का बहुत दिल कर रहा था, लेकिन मसला ये है कि मेरे घर में ना मेरे ससुर को कढ़ी बिल्कुल भी नहीं पसंद, जिसकी वजह से ना मेरे घर में कढ़ी बहुत कम बनाई जाती है। फिर आज मैंने सोचा कि चले शाम के टाइम पर ना मैं उन्हें अलग से कुछ बना देती हूँ, तो दोपहर में हम लोग कढ़ी पकोड़ा बना लेते हैं। अच्छा, आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप किस तरीके से कढ़ी पकोड़ा बनाते हैं। मैं तो जिस तरीके से बनाती हूँ ना, ये तरीका मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। एक बार बहुत पुरानी बात है कि मैंने बगैर मसाला भुने ना कढ़ी बनाई थी, लेकिन मेरे घर में किसी को पसंद नहीं आई थी। तो मैं तो हमेशा मसाला भून कर फिर कढ़ी बनाती हूँ। इस तरीके से हमारे घर में ना बाकी लोग बहुत शौक से खा लेते हैं। अच्छा, यहाँ पर ना मैंने पैन में हस्बे ज़रूरत कुकिंग ऑयल शामिल किया था। इसमें 3 स्मॉल साइज़ के प्याज मैंने बारीक काट कर डालकर मैंने पहले इनको अच्छे से फ्राई किया। फिर 1 टेबलस्पून भरकर मैंने ना लहसुन का पेस्ट इसके अंदर ऐड किया और प्याज के साथ ना मैंने इसकी अच्छे से भुनाई कर लिया। फिर मैंने 3 अदर टमाटर लेकर पहले इनकी अच्छे से प्यूरी बना ली थी। फिर मैंने इसको मसाले में ऐड किया था ताकि टमाटर कढ़ी में साबत साबत नजर ना आए। साथ में ही मैंने थोड़े बहुत स्पाइसेस ऐड कर दिए थे। तमाम स्पाइसेस मैंने अपने हिसाब से इसमें ऐड किए हैं, जैसे कि नमक, मिर्च, हल्दी और खुश्क धनिया। ये मसाले डालकर ना मैंने मसाले को अच्छे से भून लिया था। उसके बाद मैंने आधा किलो दही लेकर इसके अंदर मैंने 3 कप के बराबर पानी शामिल किया था और 1 कप भर कर ना मैंने इसमें बेसन शामिल कर दिया था और इन दोनों चीज़ों को ना मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया था। अच्छा, ग्राइंडर जग में डालकर जब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ ना, तो बड़ी बेहतरीन सी लस्सी बनकर तैयार हो जाती है। फिर मैं इसको छान कर मसाले में ऐड करती हूँ और अच्छे से मिक्स करती हूँ और हल्की सी आंच पर ना मैं कढ़ी को पकने के लिए रख देती हूँ। जब ये आहिस्ता आहिस्ता से हल्की सी आंच पर पकती जाएगी ना, तो बड़ी अच्छी सी कढ़ी हमारी थिक हो जाएगी। अब इस साइड पर ना हम लोग पकोड़े बनाने की तैयारी कर लेते हैं। एक बोल के अंदर हम 2 अदद बारीक कटा हुआ प्याज शामिल करेंगे, साथ में 2 अदद बारीक कटे हुए आलू शामिल करेंगे, थोड़ी सी सब्ज मिर्चें ऐड करेंगे और स्पाइसेस भी मैं इसमें अपने हिसाब से ऐड करूंगी। स्पाइसेस में मैंने नमक, दरफल मिर्च, हल्दी, साबुत सूखा धनिया, साबुत जीरा और इसके अलावा अजवाइन और थोड़ी सी कसूरी मेथी, ये मसाले डालकर ना मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया। थोड़ा सा हरा धनिया भी इसमें ऐड कर देंगे और तकरीबन 2 कप के बराबर मैंने इसमें बेसन शामिल किया था और पकौड़ों के अमेज़े को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और फिर मैंने साथ ही ना इसको फ्राई करना शुरू कर दिया था। जैसे जैसे मेरे पकौड़े फ्राई हो रहे थे, मैंने इसको साथ साथ ही ना कढ़ी में शामिल कर दिया था। और अब इस साइड पर ना हम कढ़ी के लिए ना तड़का तैयार कर लेंगे। एक पैन में मैंने हस्बे ज़रूरत कुकिंग ऑयल शामिल किया था। इसमें थोड़ा सा साबुत जीरा चला जाएगा और 5 से 6 अदद खुश्क लाल मिर्चें चली जाएंगी और तेज पत्ता चला जाएगा। वैसे तो इसके अंदर करी पत्ता यूज किया जाता है, लेकिन मैंने इसके अंदर ना तेज पत्ता ही ऐड किया था और इसको थोड़ा बहुत कड़कड़ा कर मैंने इसको करी में शामिल कर दिया। लास्ट में हम इसके ऊपर थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, वैसे करी अभी आपको देखने में ना थोड़ी सी पतली लग रही होगी, लेकिन ये जैसे जैसे ठंडी होती है ना, तो ये फिर बहुत ज्यादा गाढ़ी हो जाती है। इसलिए जब मैं इसको पकाती हूँ ना, तो पकाते वक्त मैं थोड़ा सा इसको पतला रखती हूँ। फिर जैसे जैसे ये ठंडी होती है फिर ये ठीक हो जाती है।